कफ सिरप बनाने वाली कंपनी की जांच में बड़ा खुलासा हुआ है। तमिलनाडु सरकार के ड्रग कंट्रोल विभाग ने कफ सिरप बनाने में 350 से ज्यादा खामियां पकड़ी हैं। तमिलनाडु सरकार की रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि कंपनी में गंदगी के बीच कफ सिरप बनाया जा रहा था। कंपनी के पास स्किल्ड मैन पावर, मशीनरी, फैसिलिटी और उपकरणों की कमी थी। जांच में कफ सिरप के अंदर प्रोपिलीन ग्लाइकॉल और डाइथिलिन ग्लाइकॉल पाया गया है। प्रोपिलीन ग्लाइकॉल एक कम विषैला इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट होता है। इसे आमतौर पर सुरक्षित माना जाता है। हालांकि ज्यादा मात्रा में और लंबे समय तक इसके उपयोग से ये जहरीला हो जाता है, जिसका खामियाजा कई मासूमों ने भुगता है, जिसका खामियाजा कई परिवारों ने भुगता है।